तो अब हम करने जा रहे हैं हार्ट साउंड्स। तो जो फर्स्ट हार्ट साउंड होती है वो होती है लब। ये एक डल साउंड है और प्रोलॉन्ग्ड साउंड है, यानी कि प्रोलॉन्ग्ड साउंड यानी कि काफी लॉन्ग टाइम तक ये साउंड सुनेगी, तो इसीलिए हमने इसे बोला है प्रोलॉन्ग्ड साउंड। और इसकी साउंड बहुत ही डल होती है और ये फर्स्ट हार्ट साउंड है। जब हमारा कार्डियक जो हमने साइकिल हमने प्रीवियस वीडियो में पढ़ा था सारा डिटेल में, तो जब वेंट्रिकुलर सिस्टोल होता है, जब वेंट्रिकुलर सिस्टोल होता है यानी कि वेंट्रिकल्स क्या कर रहे होते हैं, कॉन्ट्रैक्ट। तो जब वेंट्रिकल्स कॉन्ट्रैक्ट करेंगे तो ये जो ब्लड जो वेंट्रिकल्स में होता है वो ट्राई करेगा, वो वापस एट्रिया में जाने की कोशिश में होगा। अब वॉल्स का इस तरह से सिस्टम होता है कि वॉल्स यूनि डायरेक्शनली ओपन होती है, यानी कि एक डायरेक्शन में ही वो ओपन होते हैं। तो जैसे ही ब्लड यहां से वापस जाएगा, जाने की कोशिश करेगा एट्रिया में, तो वो जो फ्लैप्स वेंट्रिकल्स की तरफ खुले हुए थे, तो ब्लड जब वापस जाने की कोशिश करेगा तो वो फ्लैप्स ऊपर की तरफ चले जाएंगे और ये जो वॉल है ये क्या हो जाएंगे, बंद हो जाएंगे। तो वेंट्रिकुलर जब सिस्टोल होता है तो वेंट्रिकुलर प्रेशर की वजह से जब ब्लड कोशिश करेगा वापस एट्रिया में जाने की, तब वो जो फ्लैप्स हैं वॉल के वो ऊपर की तरफ चले जाएंगे और ये वॉल्स क्या हो जाएंगी, दोनों बंद। तो ये दोनों एवी वॉल्स बंद हो जाएंगे, यानी कि एट्रियो वेंट्रिकुलर वॉल्स क्या हो जाएंगे, बंद। ये जो राइट एट्री और राइट वेंट्रिकल के बीच में वॉल है इसे हम बोलते हैं ट्राइकस्पिड वॉल, और जो लेफ्ट एट्री और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में इसे हम बोलते हैं बाइकस्पिड वॉल। अब वेंट्रिकल सिस्टोल जब होता है तब ये जब एवी वॉल्स बंद होते हैं तब ये साउंड प्रोड्यूस होती है, उस साउंड को हम बोलते हैं फर्स्ट हार्ट साउंड, और उसे हम क्या बोलते हैं, लब। और ये एक डल साउंड है और प्रोलॉन्ग्ड साउंड है। इट इज अ डल साउंड एंड प्रोलॉन्ग्ड साउंड। और उसके बाद आता है सेकंड हार्ट साउंड यानी कि डब। तो ये जो डब साउंड है ये बहुत ही ज्यादा शार्प साउंड है, शार्प साउंड भी है और शॉर्ट टाइम भी है। इसकी जो ड्यूरेशन है साउंड की वो बहुत ही वो है शॉर्ट। अगर हम लब से कंपेयर करेंगे तो ये जो ड्यूरेशन है साउंड की वो क्या होती है, शॉर्ट, और यहाँ पर जो ड्यूरेशन साउंड की है वो क्या होती है, लॉन्ग। और ये साउंड कब प्रोड्यूस होती है, जब वेंट्रिकुलर सिस्टोल के बाद क्या आता है, जॉइंट डायस्टोल। जॉइंट डायस्टोल यानी कि सारे चैम्बर्स हार्ट के क्या कर रहे होते हैं, रिलैक्स। तो जैसे ही वेंट्रिकुलर सिस्टोल खत्म होता है तब वेंट्रिकल्स के अंदर प्रेशर खत्म हो जाता है। जैसे ही जॉइंट डायस्टोल खत्म होएगा वेंट्रिकल्स के अंदर प्रेशर क्या हो जाएगा, ड्रॉप। जब वेंट्रिकल्स के अंदर प्रेशर हो जाएगा ड्रॉप, तो ये जो सेमिलूनर वॉल्स हैं ये क्या हो जाएंगे, बंद। तो ये जो सेमिलूनर वॉल्स जब बंद हो जाएंगे, यहाँ पर क्या था, जब वेंट्रिकुलर सिस्टोल था तो वेंट्रिकल्स के अंदर प्रेशर बन जाता है जिसकी वजह से ब्लड वापस एट्रिया के अंदर फ्लो करने की कोशिश करता है। जैसे ब्लड वापस एट्रिया में फ्लो करने की कोशिश करेगा तो ये दोनों एवी वॉल्स क्या हो जाएंगे, बंद, जिससे साउंड प्रोड्यूस होएगी, लब। अब ब्लड यहां पर तो वापस जा नहीं पाया, तो ये जो सेमिलूनर वॉल्स हैं, एक सेमिलूनर वॉल एओर्टा को गार्ड कर रहा है और यहाँ पर सेमिलूनर वॉल्स पल्मोनरी आर्टरी को गार्ड कर रहे हैं। तो वो वेंट्रिकुलर प्रेशर की वजह से ये सेमिलूनर वॉल्स क्या हो जाते हैं, ओपन। अब वेंट्रिकुलर सिस्टोल के बाद क्या आता है, जॉइंट डायस्टोल। तो वेंट्रिकुलर सिस्टोल में तो वेंट्रिकल्स के अंदर प्रेशर डेवलप हो जाता है वेंट्रिकल्स की कॉन्ट्रैक्शन से। अब जैसे ही जॉइंट डायस्टोल आएगा वेंट्रिकल्स के अंदर प्रेशर ड्रॉप होएगा, जैसे ही वो प्रेशर ड्रॉप होएगा तब ये जो सेमिलूनर वॉल्स हैं ये क्या हो जाएंगे, वापस से बंद। तो जैसे ही बंद होंगे तो एक शार्प साउंड प्रोड्यूस होती है जिसका नाम है डब, और ये साउंड की जो ड्यूरेशन है वो भी क्या होती है, शॉर्ट टाइम। और ये साउंड कैसे प्रोड्यूस हो रही है, प्रोड्यूस ड्यूरिंग द जॉइंट डायस्टोल ड्यू टू द क्लोजिंग ऑफ सेमिलूनर वॉल्स। सेमिलूनर वॉल्स कहां पर होते हैं, एक सेमिलूनर वॉल्स तो पल्मोनरी आर्टरी को गार्ड करता है और एक सेमिलूनर वॉल्स एओर्टा को गार्ड कर रहे होते हैं। Now, the study of heart sounds by marking them on a graph is called phonocardiography. अगर हम हार्ट की साउंड्स को स्टडी करें, उनको ग्राफ पर मार्क करके, उनको ग्राफ पे प्लॉट करके, तो हम उसे बोलते हैं फोनोकार्डियोग्राफी। और अगर हार्ट की साउंड्स डिफेक्टिव हों,
यानी कि वो लब और डब की तरह साउंड ना कर रही हो, तो उसका रीजन हो सकता है हार्ट की जो वॉल्स हैं उनमें डिफेक्ट है, और उसको हम क्या बोलते हैं, मर्मर, यानी कि डिफेक्टिव हार्ट साउंड्स ड्यू टू डिफेक्टिंग हार्ट वॉल्स इज नोन एज मर्मर। क्योंकि हार्ट की जो साउंड्स होती हैं वो क्लोजिंग ऑफ वॉल्स से प्रोड्यूस होती हैं, तो अगर वो साउंड्स में कोई गड़बड़ी लग रही है तो वो गड़बड़ी वॉल्स में गड़बड़ी होने के कारण से है, और उसी को हम क्या बोलते हैं, मर्मर।